परम सम्मान जो गुरु सुवारी सात संगत शार्चंग, सारे सत्संगी गुरुदेव जी बख्शी हुई दात फतेह प्रवान करने वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह आप विचार करने तो पहले एक मिनट थोड़ी जी मैं बेनती करनी चाहना है बेनती है के मेरा हक हाँ कोई नहीं है क्योंकि मैं मुसाफर हाँ तो सेवादार होते अरदास वो सिर्फ इतनी है कि मैं थोड़ी खिचल देनी चाहना दे पातशाह गुरु अर्जन देव महाराज जी का दिन मना रहे ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਸਿਰताज ਸਿਰताज ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਬਾਬਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਦੇ ਬਾਬਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਧਰਮ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਸ਼ਹੀਦ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਪ੍ਰਤਿ ਅਰਜ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਕਿਸੇ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਮਹਾਪੁਰਸ਼ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਅਵਤਾਰ ਨੂੰ ਪਰਖਣ ਦੀਆਂ ਕਿਹ ਕਿਨਸ਼ਾਨੀਆਂ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਦੁਨੀਆ ਪ੍ਰਤੀ ਜਨਤ ਪ੍ਰਤੀ

सारिया है।, है कि दतिया गोली हालां तक खोली नहीं अपनी चोली थोड़ा जा तंग रखा है पर चोलिया परन तो कोई भी संकोच नहीं किया है असी पहली पंक्ति पढ़ते सुखमनी साहब जी गुरदेव जी कहते सिमरो सिमर सिमर सुख पावो कल कलेस तन मह मिटावो अवनाशी खेम नहनाशी अवनाशी यदि कदे चीज तबाह ना हो नाश ना हो जो फानी नहीं है जो मिथ्या नहीं है जो सत असत नहीं है हजूर के दिन अविनाशी खेम खेमदार से खेड़ा, खेदा आनंद प्रसन्नता अविनाशी खेम चाहे जे नानक सदा सिमर नारायण एक दिन नहीं संग्राम नु नहीं पूर्णमासी नु नहीं मस्या नु नहीं गुरप्रभु नु नहीं हजूर कहते सदा सिमर ना रहे टाइम टू टाइम सिमर सिमर नाम वारं वार नानक जी का यही आधार नाम तुन कुछ अवर ना होए नाम संग का मन मान्या नानक तिन ही नरेंजन जाने तो हजूर कहते सिमरो सिमर सिमर सिर्फ तमाम दुनिया आज चार अरब दी आबादी है इस दुनिया की चार अरब के अंदर सत आदमी ढूंढने बड़े मुश्किल हो जाएंगे गए जेडे सुख ना मंगते हो सुख तो अस सारे मंगते हैं हजूर कह जतन बहुत सुख के किए, दुख को कियो न नोए जितना इंसान ने परिश्रम किया जितना तरद किया जितना उदम किया कोशिश की जितनी कालना काली और सारी सुख के वास्ते काली है बचपन को लेकर आखिरले दम तक इंसान की जारी पज दौड़ है वो तो सारी सुख ने प्रति है कि मैनू सुख मिल जाए सुख एक बहुत अमोलिक चीज है बाबा जी कब को मांग है सुख को दुख ना मांगा है कोई

ਜੋ ਦਾਇਕ ਕਟਲ ਬਚਨ ਹੈ ਬਾਲੀ ਰੋਵੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾਰ ਨਾਨਕੁ ਦੁਖੀਆ ਸਭ ਸੰਸਾਰ ਇਹ ਗੱਲ ਵਖਰੀ ਹੈ ਕਿ ਕਈਆਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਉਪਨ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਕਈਆਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਪ੍ਰਗਟ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਕਈਆਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਲੁਕੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਦੇਖ ਲਿਆ ਬਈ ਚੁੱਲੇ ਕੋਲੇ ਦੀ ਅੱਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਲਕਣਾ ਦੀ ਅੱਗ ਜੋ ਹੈ ਗੋਹਾਂ ਦੀ ਅੱਗ ਜੋ ਹੈ ਉਹਦਾ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਮ ਹੋ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ अंगीठी का भी पता लग जा खुराक है पर जब विज्ञानिक ढंग काली गई है गैस नहीं, नहीं पता है। तो भी चल रहा है से उसो भी ज्यादा है घट नहीं पर घरने मेहमान आया हुआ है कमरे च तो बैठा है रसोई च कुछ बन रहा है उन्होंने कोई पता नहीं किस चीज बन रही है कोई खुराक नहीं है कोई धुआं नहीं है इस तरह ही इंसान को किसी ऐसा भुलेखा नहीं लग जाए भी इस इंसान के बड़े चके कपड़े हैं इस इंसान दैक्ट्रियां बड़ी, बड़ी सुंदर कार है इस इंसान की बड़ी शोभा है यह प्रधानमंत्री है ज राष्ट्रपति है या कुछ होर है ऐसा इंसान को भुलेखा लग सकता है कि बड़ा सुखी होगा पर सतपुरशांत ने जो तजर्बा किया है कि इंसान ने यह देख लिया है कि मेरा पहले ख्याल से भी दौलत त मिल जाए मैं अरबा पति हो जाव सुख हो जाएगा पर अरबापति इतने लखा इंसान हो गए पर सुख नहीं मिले इंसान ने लिखा रहा है कि मैं उची पदवी मिल जाए उची पदवी तो इंसान मिल गई है लेकिन सुख नहीं मिले है इंसान इंसान का यह ख्याल थी कि मेरी गौरवता मेरी उपमा मेरी बढ़ियाई मेरी शान हो जाए ये तो हो जाती है पर इंसान सुख नसीब नहीं हूँ है असते हैं कि एक कंगला इंसान एक गरीब इंसान एक मशकिन बंद दुखी है क्योंकि पैसा नहीं है दुखी है पर जो मुकाबले करोड़पति भी दुखी है तो आदमी दंग रह जाता है जो असि यह देखते बीमार जरा है चला रहा है विलाभ कर रहा है और दुखी है पर जो अखिल तंदुरुस्त भी दुखी है तो हैरानी की कोई हद नहीं रही है जलों देखते हैं भी एक निर्गुण इंसान है वे कोई आर्ट नहीं कोई हुनर नहीं और दुखी है पर जो अखते हैं कि इंसान जरा है अपने आप नालीम याफ्ता कहला है जो असं यह देखिए कि आदमी निर्मल है निमाणा तताना है ये कोई शक्ति नहीं यह दुखी है पर जल्दों देखते हैं भी सारी शक्ति होंदी इंसान दुखी है इसलिए आदमी ने सोचना पेगा कि सुख कितने इस सुख दी तो बाबा जी देंदे कह जो सुख को चाहे सदा सदा राम की ले गुरु अर्जन देव महाराज जी कहान पाई रे सुख साध संग पाया लिखिया लेख दिन पुरख मधाता दुख सहसा मिट गया पाई रे सुख नाही हर भक्त बिना जीत जन्म ए रतन अमोलक साध संगत जप एक क्षण कबीर सुख ना ए जागर करे जो बहुत नीत जोचित रखे एक सो ते सुख पावे नीत जिस इंसान दी जिंदगी का प्रिंसिपल एक हो गया ते एक हो गया निशाना एक हो गया मुख मंतब एक हो गया ओ इंसान सुखी है जिस इंसान की जिंदगी देर दामा डोलता है इंतजार है कोई विश्वास नहीं कोई अकीदा नहीं है कोई पुख्ता विचार नहीं है और इंसान हर वक्त दुखी है अं इतने क्यों है? जरा देना? इसलिए आने की साबंध है वह गुरु के नुड़ जाए हो गल कोई नहीं संबंध का अर्थ ही है सम विचार सम ख्याल जिथे सम ख्याल सम विचार हो संबंध उसे जुटता है जिथे ख्याल विरोधी होगंध नहीं जुड़ सकता है क्योंकि रोशनी रोशनी मिल सकती है अंधकार नहीं मिल सकता है अंदर दुध मिल जाएगा शराब नहीं मिल सकती है सुगंधी सुगंधी मिलेगी बदबू नहीं मिल सकती है अगर अभी ऐसी, ऐसी कोशिश करिए कि सुगंधी बदबू मिला दीए तो सुगंधी सुगंधी नहीं रहेगी तो बदबू बदबू भी नहीं रहेगी जैसी दुध शराब मिला दीए दुध दुध नहीं रहेगा शराब शराब नहीं रहेगी जैसे ने असि रोशनी ला दिए तो ना अरह पढ़ सक ना अगर तो इस तरह सौ सका तो इसलिए जिथे खालस चीज तो संबंध जोड़ना चाहते हैं गुरु तुलसीदास जी ने गल लिखी है वो कहते हैं इंसान इंसानियां कुछ चीजा अगर कठिया हो जाए तो संबंध जुड़ जाता है आशा इष्ट उपासना तो खान पीन जो तुलसी जहां खट मिले सोई मिलया जान ਅਗਰ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਿਤੇ ਮਿਲ ਜਾਣ ਤਾਂ ਇਨਸਾਨ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸੁਖੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਪਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਥੋੜੀ ਜੀ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਮਿਸ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਲੇਖਾ ਲੱਗ ਸਕਦਾ ਹੈ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਲੇਕਿਨ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਫਲੇਖਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਖੂਨ ਇੱਕ ਹੋਵੇ ਉਥੇ ਰਿਸ਼ਤਾ ਪੱਕਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਥੇ ਰਿਸ਼ਤਾ ਪੱਕਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਪਰ ਇਹ ਸਰਾ ਸਰ ਗਲਤ ਹੈ और मिथ्या है और बिल्कुल खाम गल है कपोल कल्पना है एले कोई सार नहीं है खून का खून का दुश्मन है खून त खून का एक नंबर वैरी रहा है दुनिया के अंदर दुनिया का साहित भरिया पिया है औरंगजेब का बाप का खून एक बेटी होली दे, दे, खेलिया है अपने बाप नाल कह रख्या सामने मां न मिलाप नहीं खोल दता यह दसो खून का रस्ता रिश्ता की है गुरु अर्जन देव महाराज जी बचपन तो लैके आखिर दम तक इसते wow. ऐसे ऐसे, ऐसे ऐसे कितने हमले किए इस बंद ने hmm. तो कदली चढ़ा लिया कद सलू चढ़ा लिया कद भीरबल धोखा दिता कद कुछ कद कुछ मैं अलग कर रहा खून तो एक है पर खून खून का दुश्मन है राम राय का बैठम पाशाह महाराज का खूनिक सी प्रहलाद ते ए दसो हरनाक्ष का खूनिक सी पर विचार नहीं सन दिल एक नहीं सी मन एक नहीं सी जिथे मन का मन न मिलाप है ख्याल का ख्याल न मिलाप है आत्मा दा आत्मा दे नाम मिलाप है उथे दोस्ती है उथे मित्रता है उथे संबंध है उथे ही नाता है उथे ही प्यार है दूसरी जगह का बिल्कुल सारी कपोल कल्पना है जो कह देना

आत्मा का इसलिए मित्रता इतनी पकी रही कि दुनिया की कोई मुसीबत तोड़ नहीं सकी है बोलो सतना एक घटना तो पेश करनी चाहना हां मरदानी ने कहा महाराज प्यास लगी है सतगुरु जी ने कहा जितना चिर शरीर है प्यास लगेगी जितना चिर शरीर है नुख लगेगी जितना शरीर जितना चिर शरीर है नजर आएगी ये शरीर एक मशीनरी है इनू तेल मिलना चाहिए है अगर तेल नहीं मिलेगा तो मशीनरी फेल हो जाएगी

मैं अर्ज कर रहा ये दुनिया के अंदर एको एक बंदा है जिसकी आत्मा बड़ी आ, नाले ढंग भी बनी हुई सी महाराज ने कहा मरदान अभी तो बहर जाना है लेकिन बाहर किसी ने बुलाया नहीं है मुश्किल है ते बिना बुलाए कि जाइए तो कोई आदर करता है कोई मंजा है कोई रोटी दिता इंसान बुला के नहीं किसी दिता है तो बिना बुलाए तो देने की है इस वास्ते मरदान साड़ा जो सफर है असी तो कोई घोड़ा नहीं लेना कोई ऊठ नहीं लेना कोई गड्ढ नहीं कोई बिस्तरा नहीं चुकना कोई भांडा नहीं चुकना मरदाना देख दे उपर दी चलना है सरपा जंगलों में पंडित मिलना है असि हिंदुस्तान के पगौड़े जेडे बैठे मारिया चोटी से उन्होंने मिलना है इस वास्ते मरदाना सफर थोड़ा जा कठिन है सोलसला मरदानिया ने कहा महाराज मैं सब कुछ भुल तो नहीं भुलर मैंने छोड़ जाओ महाराज मैं मच्छी की तरह तड़प के मर जाव गा। मैं अपना मंजा छोड़ सकता बिस्तरा छोड़ सकता मैं अपनी रसोई का खाना छोड़ सकता बाबा मैं माँ बाप न छोड़ सदा अपनी कौम छोड़ सदा अपने सुख छोड़ सकता पर बाबा मैं तेन नहीं छोड़ सकता तो मैं अर्ज कर रहा सतगुरु देव महाराज जी की छाती बड़ी खुली थी ओनू भाई कह के अपनी छाती के नाल लाया बाबा नानक ने जो म, जो मुसलमान कौम के बरादरी बड़ी तरसारी गई थी जोड़ी दर्दिया घर बनी हुई थी डूम हैं यह मरासी हैं तो बाबा नानक ने अपनी बकर तू सा भाई है कितनी खुली आत्मा है ये कभी फिर जिक्र करा तो मैं अर्ज कर रहा मरदाने ने क्या प्यास लगी है महाराज ने कहे पत्ती है पानी तो देख किसी नजर नहीं आता पर तेन छेद है उस पहाड़ तो दरविश रहा है, है खेचड़ ना समझे तो पहाड़ी से चल रहा जा चलिया गया अने जाके देखया कि दरवेश बैठा हैलुआ हथ रखे हुए कसबी हथे हे है चौक फिर दुनिया बैठी है लेकिन ने लिया करके कहा साईं जी सलाम जिस साईं जी सलाम अखा केाली आ गई मथे से उन्हें च्यूड़ी पाली रंग रूप बदल गया रंग रूप इसल बदलिया मत्थे त्यूड़ी इसलिए पाई घाबरिया इसलिए कि जितने उसे गए सन उन्होंने कदम बोसी की उन्होंने बड़ी तारीफ की थी। पर मरदाने ने कदम बोसी ने की थी। नहीं की मथा नहीं टेकया जाके कहा साई सलाम जिस वे साई सलाम उन्हें अपनी इंसल्ट समझी तू समझी मैं सलाम मारी है मारियां गुरु हस पिया किसी ने कुछ कहा गुरु हस पाया किसी ने बेतला कहा गुरु हस पिया और कुराईया कहा गुरु हस पुरुष गुस्सा ही नहीं तो मरदाना हस पिया क्या साई जी की पूछा કેંદા મે પૂછલા કે તુહી કોન હો મરદાના કેંદા એ તસલા બડી મુશ્કિલ બાત હે કેંદા આપા ફેર વિચાર કરાંગે કે આને કોને હે મર ઉને પૂછ્યા મે તને જો રોસરો ના તુહી કથો આયો મરદાના કેંદા એની ગલ ਦસની બડી મુશ્કિલ હે કે ઇન્સાન આયા કથો હે વો કેંદા તુ મજાક ન મરદા કર મે જેદી ગલ પૂછું તુ નો દસ મરદાના કેલા હા જેડી તુસી ઉપરો ઉપરો પૂછદે મારા ਦસ દાદ તુસી મનુ પૂછલા કે તુ કોન હે मैनु जैसे लोग डूम तराशी कहते हैं आया कि है मैं आया। दे आया है? गुरु नानक है, दे आया। के दे मैं है के गुरु के हिंदू है लेकिन तू कैं डूम हाँ मराशी हाँ तराशी तो मुसलमान की बरादरी है इसलिए मैं समझता हाँ कि तू गुरु नानक दे रल के अपना जन्म नहीं खाब कर रहा का सामने मरदाना

कहना गल बड़िया तू तो रेलियां ज करना है तू तो चाहिए कहना पानी फिर दो गल कर है, है। एक गुरु नानक के नानको टुटना पड़ेगा इतने चुकना पवेगा दूसरा यह है, है कि तू अपने आप के मैं मुसलमान हा मरदाने ने कहा यह गल मेरे को तीन काल नहीं हो सकता कह नहीं हो तो वापस हो जा बूंद नहीं मिलेगी मरदाना कहना कोई गल नहीं नहीं मिलेगी तो मैं चलिया जाना मरदाना चलया गया गुरुदेव ने पूछा पानी मिलया क्या सतगुरु नहीं मिले मैं दुनिया देखे डाकू भी देखे और कातल भी देखे। तो ते बड़ा पर रहा पर इतना कठोर चितना इंसान मैं नहीं देख चोर डाकुआ तरस हो जाता है कोई ये कहे तो में साफरा मेन प्यास लगी है किसी के पास पानी है तो पानी की चुड़ी जरूर दे देगा बबा इतने कठोर चित इंसान के मैन मंगी हुई चुड़ी पानी की चूड़ी नहीं इसने दी है हजूर कहदान इंसान जमीन जा रहा है इंसान आप बचा क्योंकि जमीन प्लेन है पर जरा इंसान पहाड़ी चोटी से चढ़ जाए पहाड़ी चोटी से चले हुए इंसान अगर धक्का जाए तो इंसान मिलकर चकना शुरू हो जाएगा यह बंदा पहाड़ी चोटी चोटी तक डाल हजूर कहने फिर जा मर्दाना फिर गया कह साई सलाम उसने कहा देख तू दस दफा सलाम कह भी दफा कह जी मैं गल कहना अगर वह प्रमाण है तो पानी मिल जाएगा वरना पानी की बूंद नहीं मिलेगी मरदाने ने कहा नहीं वह गल नहीं हो सकती मर्दाना फिर वापस लौटाया आया हजूर ने पूछा कि हो कह बाबा नहीं पानी मिले बाबा जी कहते एक दो तीन गल तीन से खत्म हो जाती है फिर जाती श्री सभा मरदाना गया जाके फिर सलाम कर दी ਉਨੇ ਕਿਹਾ ਭਈ ਪਾਣੀ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗਾ ਪਰ ਮਹਜ਼ਾਰ ਰਫਾ ਮਰਦਾਨਾ ਫੇਰ ਹੱਸ ਗਿਆ ਮਰਦਾਨਾ ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਈਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਭਈ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪਾਣੀ ਦੇਵੋ ਵੀ ਨਾ ਪਾਣੀ ਮੈਂ ਫੇਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੀਣਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਜ਼ਹਿਰ ਸਮਝਾਂਗਾ ਪਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਚਾਹਦਾ ਹਾਂ गल तुम कई दफा सुनी होगी मैं इसलिए अर्ज कर रहा हाँ कि इस कहानी के तत्कू समझो इस सिद्धांत में समझो इस नुक्ते समझो ये नचोड़ समझो कहानियां तो असं करते रहने पर कहानिया तो जो लुताफत है समझने की जरूरत उन्होंने होंगी है तो मदानी ने कहा मैं एक गल पुछनी चाहता उसने कहा कि पुछना चाहता है कई दसो कि इंसान के अंदर रूहां कितन इस दिल कितने हैं नफ्सों मन कितने बस एक गल पी चाहिए उसने बाबा गुरु नानक संकर के, का संघ करके तेन हालांकि लगता है कि दिल कितने बाबा गुरु नानक ने कोई गल मेरे को लपो के नहीं रखी सब कुछ दस्या दिल आत्मा रू सब कुछ दस्या पर मैं थोड़ी जबानी पुछना चाहना कह मेरी जबानी की पूछना चाहना नफ्स तो एक ही है मनता एक तो ही है पो दस मन तो एक है दिल भी एक है क्या है सतगुर हाँ। ओ ओ ओ के पास सुखमनी साहब का वचन है मन बेचा सतगुर के पास जिड़ी चीज बेच दिखती जाए उस इंसान का अधिकार नहीं रहा है बिलकुल नहीं फिर इंसान शराब नहीं पी सकता उसके जुआ नहीं खेल सकता इंसान बुदकारी नहीं कर सकता उस चोरी नहीं कर सकता डाका नहीं कर सकता उस इंसान फिर दुराचार नहीं कर सकता क्योंकि उन्होंने विश दिखती है चीज मन बेच है सत के पास मरदानी ने कहा गल सुनसाई जी और जो एक मन है ना रू दिल वह मैं बाबा नानकू देता है बाकी है मिट्टी लेकिन मिट्टी के अगे मैं मिट्टी नहीं सुटनी चाहता हाँ एक धोखा तो है एक पराधा है मिट्टी के अगर मिट्टी सुट देव जी चीज है मैं बाबा नानक बाकी मिट्टी है साई जी तेन पता है एक देवी है उस देवी तो जो छोटा है है की कहनी अगर शादी शुदा है कहेगी मेरे बच्चे की तरह है अगर वो हाणदा है कहेगी मेरे भरा की तरह है अगर वो वर् है कहेगी मेरे बाप की तरह है पर यह दस सई जी बाप तो धार्मिक कई हो सकते हैं भा भी धार्मिक कई हो सकते हैं बच्चे भी धार्मिक कई हो सकते हैं पर यह दस पति भी कल धार्मिक होया है पति एक ही है गुरु एक ही है जिसन रूह दिखी जा सकती है जिसन मन तो दिल दिता जा स बाकी परकना रह है तो मैं अर्ज कर रहा हाँ असं गुरु के नाम संबंध जोड़ना है गुरु जो है सोमा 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 है ओ है ओ दा खेड़े दा है दा गुरु अमरदास महाराज जी ने पाली उच्चारण की कहने भी सत्रह पचतरा होंगे है कल नहीं होंगी पर सारी बानी, गुरु अमरदास महाराज जी ने पत्तर साल की उम्र तो बाद उचारण की है पर बाणी का प्रारंभ पता कि होंगे है आनंद विह मेरी मा कहीं फिर हल करा आनंद चीज़ की है सुख चीज़ की है तो मैं अल्ज कह रहा सर कि गुरु अर्जन देव महाराज जी जे तव्या के उपर भी मुस्कराए जेडे रेत पेन को मुस्कराए जड़े उबल के मुस्कराए उन्होंने जिंदगी से आप विचार करा सामने फिर थोड़ा जाार करा भी उन्होंने देन की है भूल चुकती खेमा फते